थोड़ा सा चलने फिरने में और बॉडी में देखो कितना हल्कापन है, कैसे कम कहाँ का दर्द है। देखने जो चल के दिखाओ, क्योंकि तुम चल नहीं पाती थी। अभी तो बहुत आराम है। बहुत आराम है, बैठ जाइए। बहुत आराम है आपको। आप कहाँ से? इंदौर से। इंदौर से। तो इंदौर से आप आए तो देखिए, मेरा भी पेशेंट मेरी माँ मेरी बहन, क्योंकि हम इन जैसी माँ के पेट से ही पैदा हैं हम भी, तो हम बहुत इज्जत करते हैं माँ बहनों की। तो मतलब क्या नाम है, ये बताइए बहन जी, जैसे हमने आपको ट्रीटमेंट दिया और शायद 3 दिन रोका है आपको, है ना? जी सर। 3 दिन रोकने में आपको कितना बेनिफिट हुआ, क्या बेनिफिट हुआ? जैसे चलने में, फिरने में, या स्वास्थ्य कुछ अच्छा हुआ हो, या कुछ बॉडी हल्की हुई हो? देखिए, बॉडी भी मैं हल्की समझता हूँ हुई इनके है। घुटने ज़्यादा खराब हो गए, सूजन भी है इनके घुटनों पे। तो घुटनों में इसमें अभी प्रॉब्लम है, मैं यूँ नहीं कहूँगा ये ठीक हो चुका, क्योंकि मैं बैठा लूँगा तो तुम बैठ सकती हो, मगर मैं जानबूझ के नहीं बैठा लगा, क्योंकि घुटने चटकने की उम्मीद है अभी बैठने में, इसलिए मैं बैठा के नहीं दिखाऊंगा। थोड़ा सा चलने फिरने में और बॉडी में देखो कितना हल्कापन है, कैसे कम कहाँ का दर्द है। देखने जो चल के दिखाओ, क्योंकि तुम चल नहीं पाती थी, बहुत परेशान थी। अभी तो बहुत आराम है। बहुत आराम है, बैठ जाइए। बहुत आराम है आपको। तो आपके ये हाथों में दर्द तो नहीं है? देखना, नहीं। ये हाथों वगैरह में दर्द नहीं है, हाथ हल्के हुए हैं। हाँ। ये कमर हल्की हुई है। हाँ। देखिए ये, और इनके ये सर्वाइकल, एक ये यहाँ दर्द है इनके, और एक इस घुटने में ज़्यादा दर्द है। मैं ये भी शो कर रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं है छुपाता हूँ कि आप मैं कह दूँ कि बिल्कुल ठीक होगी। जब मेरी नज़रों में ठीक नहीं है तो मैं इतनी ठीक नहीं बताऊँगा, क्योंकि हो सकता है इन्हें दोबारा बुलाऊँ, हो सकता है दोबारा बुलाऊँ। और देखिए, ये निशान जो आते हैं, ये लीवर कमज़ोर हो जाता है जब आते हैं। हाँ, ये अपने आप ही है इनके, ये हमने नहीं करे कोई निशानी, ये अपने आप है। और ये इनकी जो चमड़ी ये कमज़ोर हो रही है, बुढ़ापे की तरफ जा रही है, ये भी हम ठीक करेंगे। ये सब अंदर से इनके जो भी है मांस फालतू सब गल जाएगा ऑटोमेटिकली, सब टॉयलेट बाथरूम के थ्रू सब निकल जाएगा इनका। आप बिल्कुल ठीक होंगी, अच्छी होंगी और आप खुश होंगी। ये बताइए, हमारे ट्रीटमेंट से क्या आप खुश हैं? हाँ खुश भैया हूँ। बेटा, ये बताइए सर, मम्मी को आराम लगा है आपकी नज़रों में? हाँ थोड़ा हाँ पड़ा हाँ, है। लगा। तो क्या हमारे ट्रीटमेंट से खुश है? ऐसा तो नहीं है कि आगे कोई ऐसा लगेगा कि हमारा पैसा बेकार चला जाएगा? नहीं ऐसा नहीं है। देखिए बहन जी, मैं ये कहूँगा, जब तक मैं मना न करूँ, जब तक ट्रीटमेंट मत छोड़ना। जी सर। हाँ हाँ। अब न तुम्हें कोई पैसा खर्च करना है, न तुम्हें कुछ नहीं करना है, किराए की और तुम्हें आने जाने की मैं माफ़ी चाहूँगा, ठीक जी है? जी सर।